ताजा घडामोडींसाठी स्वाानंद न्यूजला सबस्क्राइब करा आणि बेल आयकॉनवर क्लिक करा. भाजप आमदार कुमार आयलन यांच्या विकास निधीतून पॅनेल 12 मध्ये पारित झालेल्या तब्बल एक कोटी रुपयांच्या विकास कामांचं भूमिपूजन आज स्थानिक नगरसेवक आणि पदाधिकारी यांच्या उपस्थितीत करण्यात आलं. उलासनगर कॅम्प 3 मधील इमलीपाडा परिसरात जहारवीर गोगाजी बाबा मंदिर परिसरातील कॉन्क्रीट रस्ते आणि ड्रेनेज यांची दुरावस्था झाली होती. ही बाब स्थानिक माजी नगरसेवक टोनी सिरवाणी आणि भट्टीजा यांच्या निदर्शनास आल्यावर त्यांनी तात्काळ आयलानी सांगताच त्यांनी विकास कामांसाठी दिला होता यावेळी मनोहर खेमचंदानी लाल पंजाबी विकी मेंघानी स्थानिक फुळ सिंग महाराज बहादूर करोतिया सनी भगवाने अजय सिंग लबाना गणेश हडाले सतपाल पार्चा हरिचंद करोतिया आदी मान्यवर उपस्थित होते जो पाच साल मे काम हुआ है हर वार्ड में हुआ है जैसे कि और आज हमारे कुमार एलानी साहब आमदार जी और हमारे वार्ड के नगर सेवक टोनी सिरवानी जी पिंटू भटीजा जी इन्होंने जो हमारे वार्ड का काम किया है हम इसको इनके लिए सभी को तह दिल से धन्यवाद देते हैं और हमारे गलियों का काम बाकी है थोड़ा सा ये काम कर, और हो जाएगा तो आप जीतने की तो चिंता करें ही नहीं ये लेन आपके साथ में जय भीम जय भारत जय वाल्मीकि जय महाराष्ट्र बारह दो हजार सत्रह में वोटिंग सिस्टम पे आए थे इलेक्शन वोटिंग पे जो उल्लासनगर फार्मोलैंड की जनता से जो हमने वादा किया था मिलके टोनी भाई और पिंटू भाई के साथ में आज वो वादे 99 नाइन परसेंट पूरे हो चुके हैं कुछ काम बाकी था ये आज जो इसका भूमि पूजन हुआ है एक दो गलिया बाकी है उसका भी आज जो भूमि पूजन हुआ है इसके बाद में सौ तीन नंबर फार्मलाइन का काम पूरा होगा और जो भी कुछ रहेगा वो भी जल्द से जल्द करने कोशिश करेंगे जिस टाइम पे 2017 में हम मैं कुछ वोटों से हारा था तो वाल्मीकि समाज के अंदर कुछ बहुत सारी नाराजगी पैदा हो गई थी भाई हमारा अपनी समस्या कोई नहीं है करके यहाँ पे अगर सेवक कि शायद काम पूरा होगा नहीं होगा पर मैं टोनी भाई का पिंटू भाई का दिल से वो करता धन्यवाद कि उन्होंने वाल्मीकि समाज के निराश नहीं होने दिया और पूरा अच्छे से अच्छे काम किया उसके लिए सोनू भाई पिंटू भाई का दिल से धन्यवाद और हमारे आमदार कुमार जी का इनका भी धन्यवाद करता हूँ जय वाल्मीकि आज आज फॉलो लाइन में जो हम पिंटू भाई और मैंने प्रॉमिस किया था कि 100 परसेंट काम पूरा होके ही हम आपके पास फिर से आएंगे आज जो बचा हुआ जो काम था ये रोड का जो मोहूर्त आज हमने किया है ये आखिरी काम हमारा इस वार्ड में रहेगा इसके बाद जो फिर नया काम रहेंगे वो नए बारे में देखेंगे आज मैं आमदार जी का शुक्रगुजार करता हूं कि हम लोग म्यूनसिपालिटी से फंड जो कुछ कमी होती आज आमदार जी ने अपना फंड दे के ये रोड का हम लोग का आज ये मुहूर्त किया है मैं आमदार जी का पूरे फॉलो लाइन की ओर से और वाल्मीकि समाज की ओर से गोगाजी मंदिर की ओर से बहुत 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 धन्यवाद देता हूँ नवजीवन मुकबधीर शाळेच्या मागे असलेल्या मीना कॉलनी संत कवाराम कॉलनी परिसरात मागील पंधरा वर्षांपासून विकासकामे न झाल्याची स्थानिकांची तक्रार होती या ठिकाणी मोठ्या प्रमाणात विकास निधी देऊन भूमिपूजन करण्यात आला यावेळी सरिता राजपूत मंजू पाटील सोनू भगवाने कुमार नागपाल अंबू नागपाल आदी स्थानिक पदाधिकारी आणि कार्यकर्ते उपस्थित होते विकास निधी दिल्यामुळे स्थानिकांनी आमदार कुमार आयलांनी शाल आणि श्रीफळ देऊन यांचा सत्कार केला कुमार एनानी साहब और हमारे नगर सेवक भाई साहब ने हमारे बड़ी देख रेख से अपने पार्सल अच्छे से बिताए हैं और हमारे कभी भी दुख सुख में आए हैं और हम चाहते कि आगे भी वो हमारे लिए वैसे ही खड़े रहेगा हमारे एरिया में जो पिंटू सर जी है और टोनी सर है कुमार एलानी सर है जो आए हैं हमारे एरिया में इतने तो जो एरिया बनाने के लिए आए हैं उनका जो उद्घाटन है उनके से दिल से, से हमारे एरिया के जो नगर सेवक हैं उन्होंने ये रोड गली बनाने का काम चालू किया है सब काम अच्छा ही किया है उन्होंने मैं उनका तहे दिल से शुक्रिया करती हूँ भाजप आमदार कुमार ऐलन यांच्या विकास निधीतून पॅनल बारा मध्ये पारित झालेल्या तब्बल एक कोटी रुपयांच्या विकास कामांचं भूमिपूजन आज स्थानिक नगरसेवक आणि पदाधिकारी यांच्या उपस्थितीत करण्यात आलं यावेळी संतोष मिसाळ करण सुरवे रमाणी मुदलियार कुणाल साळवे प्रमोद कटार नवरे श्यामनाल यादव कलावती सोनी विमला विश्वकर्मा सरिता गुप्ता गीता चव्हाण जान्हवी मुदलिया आदी उपस्थित होते आज हमारे कार्य नंबर बारा मे विधानसभा एक सो एकतालिस कार्यसम्राट आमदार कुमार कामों का पूजन पे हो रहा है मैं हमारे संतोष नगर की तरफ से शिवसेना शाखा संतोष नगर की तरफ से उनको बहुत सारी शुभकामनाएं देता हूँ और इसी तरह के काम उनसे आगे भी होते रहे व्यक्त करता हूं। okay. पैनल नंबर जितने भी काम होते हैं उनके आशीर्वाद से होते हैं और भी इसके आगे भी बहुत कुछ काम उनके हाथों होना है भाई टोनी शेरवानी आज तक हमको कोई प्रॉब्लम नहीं हुआ 24 घंटे में हर चीज का काम हुआ है कोई चीज का नो कम्प्लेन्ट और इश्यू रहेगा तो भी तुरंत काम हो जाता है आ, ऐसे आते रहे कुमार साहब वो भी आते रहे हमारे यहाँ पिंटो भाई सबको थैंक्स इसी तरह सब लोग साथ दे पब्लिक होगा यही हमारी इच्छा है बहुत बहुत धन्यवाद बोल कपले कपिलेश हम पैनल नंबर ट्वेल्व आज हमारे एरिया में हमारे कुमार कुमार साहब हमारे आमदार जी और हमारे टोनी सिरवानी जी हमारे पिंटो भाई जी आए हैं हमारे एरिया का ये रोड का कार्यक्रम शुरू हो रहा है भूमि पूजा है तो हम तहे दिल से इनके आभारी रहेंगे ऐसे ही हमारे एरिया का काम होता रहे और हमारा वधारा होता रहे बोल गप्लेश्वर महादेव की जय मातोश्री रमाबाई आंबेडकर विद्यालयाच्या बाजूला सम्राट अशोक नगर परिसरात शौचालयाची दुरावस्था होती ही बाब आणि माजी नगरसेवक पंचशिला नाना पवार यांनी कुमार आयलानी यांच्या निदर्शनास आणून दिल्यावर त्यांनी विकास निधी उपलब्ध करून दिला यावेळी नाना पवार गौतम ढोके शंकर परमार प्रवीण वसनिक रेखा केंदले अनिता वासनिक सायरा बानू सलाउद्दीन शेख माया चक्रे रीना विश्वकर्मा आदी स्थानिक उपस्थित होते सम्राट अशोकनगर उल्हासनगर तीन प्रभाग क्रमांक बारा में आज उल्लास नगर शहर के हमारे आदरणीय आमदार श्री कुमार ऐलानी साहब इनके कोशिश से इनके प्रयत्न से आमदार निधि से प्रभाग क्रमांक बारह में आज बहुत जगह विकास काम का शुभारंभ हुआ है प्रथमता मैं कुमार एलानी साहब का इस परिसर की तरफ से और वार्ड नंबर बारह की तरफ से बहुत बहुत अभिनंदन करता हूँ ऐलानी साहब पूरे मतदार संघ में उनका बहुत अच्छा विकास का काम शुरू है हम सारे लोग देख रहे और इसी तरह कुमार एलानी साहब इस शहर में हम सारे लोगों के लिए काम करता करते रहे विकास का काम करते रहे और सम्राट अशोक नगर का उनके ऊपर आशीर्वाद तो सदैव रहा है और इसी इसी तरह से आमदार साहब भी सम्राट अशोक नगर के ऊपर सदैव विकास काम के लिए आगे रहे ये सदिच्छा इस समय में व्यक्त करता हूँ धन्यवाद आज सम्राट अशोक नगर मध्य पैनल मध्य बारा बजे आपले लाडले आमदार आलेले आहेत त्यांचं सुरुवातीलाच रिपब्लिकन पार्टी ऑफ इंडियाच्या वतीने त्यांचं स्वागत करण्यात येत आहे त्यांच्यासोबत पिंटूबाई सर्व आलेले त्यांचं सर्वांचं स्वागत येत आहे आज शहरामध्ये आमदार साहेबांनी जे चालू केले उद्घाटन बहुतेक करून भरपूर रोडचे कामं शहरामध्ये बघा प्रत्येक ठिकाणी रोडचे कामं चालू आहेत संडास भरपूर त्याचे काम चालू आहे तर, आमी, मी गया बोलना बोले तर जा बोलना नहीं पवार साहब बोल रहे आम से तो साब आम्मी क्यू उबा आओ सम्राट अशोकनगर तोब आओ एव बोलते थाम आज पैनल नंबर बारह में कुछ कामों की भूमि पूजन की गई जिसमें गोगा महाराज जी लाइन वाल्मीकि समाज के एरिया में कुछ सीसी रोड सीसी सी पैसेजेस और अन्य जगह पे वहाँ पे मूर्त किए गए शास्त्री नगर उसके अलावा सम्राट अशोक नगर हनुमान नगर और अभी हाल ही में एक कौन सा एरिया था जिधर रम्मा भाई, भाई अम्बेडकर स्कूल के पास में, में उस एरिया में भी सीसी सी और प्लस टॉयलेट्स वगैरह की विज़िट करके जो भी काम है वहाँ का अधूरा वो सब पूरा करने के लिए सी सी पैसेज रोड हो चाहे टॉयलेट्स का काम हो या पानी की समस्या हो वो सभी कामों का लिए आज हमने भूमि पूजन किया है मैं इनको सम्राट अशोक नगर में इनके जो भी कार्य है अधूरे वो आने वाले दो तीन महीने के अंदर काम पूरे करके दूंगा ऐसा मैंने इनको आश्वासन दिया है धन्यवाद जय हिंद केंद्र का आपने दौरा किया, किया। पे जो थी, किस तरह आरोग्य केंद्र की जो हमने विजिट की वहाँ पे हर बारिश में वहाँ पे ग्राउंड फ्लोर तक पानी बढ़ जाता है उसकी शिकायत में कमिश्नर को देके या सरकार को देके उनको जो पानी बढ़ता है उसके लिए उसको पहला मंजिला बना के उसको डिस्पेंसरी को जैसा हर मानसून में या कंपाउंड वाल दिया जाए जैसे पानी अंदर ना आए या ऊपर पहले माले पे पूरी डिस्पेंसरी को शिफ्ट किया जाए जैसा पानी की सुविधा पानी के टाइम पे मानसून के टाइम पे उन डॉक्टर्स को प्रॉब्लम ना आए ऐसी पूरी प्रयत्न करेंगे कोशिश करेंगे धन्यवाद आकाश सह ने स्वान मीडिया उल्लासनगर ताज्या घडामोडींसाठी स्वानन न्यूजला सबस्क्राईब करा आणि बेल आयकॉनवर क्लिक करा